नाज़रीन, भीमराव अम्बेडकर का यौम पैदाइश आज मनाया जा रहा है। इस ज़िम्न में बीजेपी की जानिब से मुख्तलिफ़ जगहों पर तक़रीब का अहतमाम किया गया है। इसी बीच अब कांग्रेस की जानिब से तनकीद का निशाना भी भाजपा को बनाया गया है। मल्लिकार्जुन खड़गे की जानिब से साफ तौर पर इस चीज़ का जिक्र किया गया है कि बीजेपी जो सिर्फ कांग्रेस के बारे में बात करती है, वो हमें ये बताए कि भाजपा के दौरे हुकूमत में क्या हुआ है। इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ वक्फ बोर्ड की चेयरपर्सन डॉक्टर दरख्शां इंदिरा भी हैं। मैम, इस स्टेटमेंट को कैसे देखती हैं आप? देखिए, पहले हम आज जो डॉक्टर भीमराव अम्बेडकर जी का हम यौम पैदाइश मना रहे हैं, उसमें हम सबों को, देशवासियों को मुबारकबाद देना चाहते हैं। उसके बाद कांग्रेस ने हमेशा कानून के ख़िलाफ़ ही बात की। कॉन्स्टिट्यूशन के साथ जब डॉक्टर साहब दुनिया में थे, इलेक्शन लड़ रहे थे, तभी कांग्रेस ने उनको कितना सताया है वो सब जानते हैं। और जब से 2014 से जब बीजेपी दौरे इक़्तिदार में है, तब से आप देख रहे हैं किस तरह से हम कॉन्स्टिट्यूशन के साथ खड़े हैं, क्योंकि कॉन्स्टिट्यूशन के बगैर ये भारत रहना मुश्किल है। कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हर एक जो असेंबली है, जो पार्लियामेंट में है, यानी हम जब हलफ लेते हैं, जब ओथ लेते हैं, तो कॉन्स्टिट्यूशन की ही लेते हैं। तो उसके खिलाफ भाजपा कभी हो ही नहीं सकती है। भाजपा कॉन्स्टिट्यूशन के साथ हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर साहब के साथ हैं। बाबा साहब के जो उसूल बनाए हुए कानून हैं, कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको आसमान तक पहुंचाना या लोगों तक पहुंचाना, हर एक स्टूडेंट तक पहुंचाना। और उसमें क्या लिखा है, कॉन्स्टिट्यूशन खाली एक किताब नहीं है, उसमें जो रूल्स हैं, रेगुलेशंस हैं, अमेंडमेंट्स हैं, एक्ट्स हैं, वो लोगों को समझाना। इसमें क्योंकि जो अपोजिशन पार्टियां हैं, उन्होंने इसको एक वर्ग का बाबा साहब को बना के रखा था। लेकिन आज आप देख रहे हैं पूरे देश भर में, पूरे भारतवर्ष में बाबा साहब की जयंती पे हर एक को आज मालूम है कि कानून का, यानी कॉन्स्टिट्यूशन का फादर कौन है। हर एक बच्चा और हर एक इंसान जानता है। ये सब बीजेपी ने जागरूकता लाई लोगों में और बता दिया कि आपके हुकूक क्या है, आपके जो हक है कॉन्स्टिट्यूशन में जो लिखे हुए हैं, प्रिंसिपल्स हैं, वो आम लोगों तक पहुंचाना। और आम लोगों को जो सहूलियत मिली है वो इसी गवर्नमेंट में मिली है। आपके ओपोनेंट्स जो हैं वो तो हाथ में ही कॉन्स्टिट्यूशन लेकर फिर भी आपको ही तनकीद का निशाना बनाते हैं, तो उन्हें आज के इस दिन की मुनासिबत से क्या कहेंगी? देखिए, वो किताब हाथ में तो रखते हैं, लेकिन दिल में जो खोट है उनके और जहन में जो खोट है, तो उस खोट को जब वो पाक करेंगे, साफ़ करेंगे, जहन को साफ़ करेंगे, तब किताब उठाने का, जो कॉन्स्टिट्यूशन हाथ में उठाने का फ़ायदा है। अदरवाइज़ उन्होंने आँखों पे पर्दा रखा है। किताब हाथ में उठाने से कोई फ़ायदा नहीं है। कॉन्स्टिट्यूशन को हाथ में लेना और दिल में रखना और पढ़ना और उसको मानना सिर्फ भाजपा मानती है। और भाजपा ने जागरूकता जो पूरे देश भर में फैलाई, वो हमारे प्रधानमंत्री जी हैं, जिन्होंने डॉक्टर बाबा साहब का जो मान था, सम्मान था, वो आज उनको मिल रहा है। वक्फ बिल लगातार सुर्खियों में बना हुआ है, जहां कुछ नाखुशगवार वाक़ात की इतलात हमें मौसूल हुई, तो वहीं हाल ही में CPIM की जानिब से एक रेजोल्यूशन भी पास किया गया, तो इसे कैसे देखती हैं आप? देखिए, अब वक्फ बिल तो सेंटर में पास हो गया, दोनों ऐवानों में बड़ी अक्सरियत से पास हो गया। अब अमेंडमेंट्स हैं वो अब अमलाने की ज़रूरत है। और आप देखते हैं जम्मू कश्मीर में वक्फ अमेंडमेंट्स पहले से ही जो हमारे पास जो है, हम उसके तरीके से काम कर रहे हैं। 2022 से जो हमने काम शुरू किया, आपने देखा यहाँ पे हर एक शख्स के ज़ुबान पे वक्फ है। वो इसलिए हैं क्योंकि शफाफियत 2012 से ही आई। वो जो अमेंडमेंट्स आज आप देख रहे हैं जो भारी पड़ रहे हैं बाकी लोगों पे, वो हमारे यहाँ पे कितनी शफाफियत लाया, कितनी क्लियर पोजीशन और वाज़ेह पोजीशन हमारे वक्फ की है। वो
इसलिए हैं क्योंकि हम पहले ही वक्फ काउंसिल में रहे थे 6 साल। वो हमने कानून वहाँ पे देखा था, वो अमेंडमेंट्स देखी हुई थी, जो अभी जो अमेंडमेंट्स जो यहाँ कभी थी ही नहीं। हमने नए लॉ के साथ यहाँ पे काम शुरू किया। आज आपके सामने वक्फ की कारकर्दगी है। हमसे मत पूछिए, ज़माने से पूछिए जम्मू कश्मीर का वक्फ का हाल क्या है। यकीनन लोग इस चीज़ का एतराफ़ तो कर रहे हैं, लेकिन सवाल ये भी पूछ रहे हैं कि सिर्फ एक पर्टिकुलर कम्युनिटी में ही रिफॉर्म्स की क्यों ज़रूरत है, बाकियों को क्यों नहीं देखा जा रहा? देखिए, जहाँ पे आप देखते हैं कि हमारे जो कम्युनिटी है जो बहुत ही पसमानदा है, आप बाहर देखिए, कश्मीर से बाहर देखिए कि जहाँ पे वक्फ की प्रॉपर्टीज़ बहुत हैं, क्योंकि हमने आपसे पहले भी बोला कि हम वहाँ पे रहे हैं मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी में, और हमने देश भर के तमाम वक्फ बोर्ड्स को देखा। वहाँ की प्रॉपर्टीज़ ग्रैब की हुई है। वहाँ पे वक्फ बोर्ड एक छोटे से ऑफिस में सिमट के रह गया है, वक्फ नाम का रह गया है। काम उसमें वही लोग कर रहे हैं जो वावेला करते हैं, जिनको ये अब लग रहा है कि जो हमने ग्रैब की हुई लैंड है या जिसको हमने अपनी प्रॉपर्टी बनाया है, जो वो लोगों ने अपने पास वक्फ की प्रॉपर्टी रखी हुई है, उनसे जब वो छिन जाएगी, वापस आएगी, तो उनको वावेला करना है, उनको रेजोल्यूशंस पास करने हैं, उनको सड़कों पे आना है। अदरवाइज़ वक्फ के ये अमेंडमेंट्स वक्फ को बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचाएंगे और वक्फ एक बदहाली से निकलकर एक अच्छे तरीके से काम करना शुरू कर देगा। बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ बात करने के लिए। शुक्रिया। वक्फ के जो रिफॉर्म्स हैं ये लोगों की फलाह बहबूद के लिए हैं और आने वाले वक्त में इस चीज़ की सदाकत सामने आएगी। बात कर रही थी डॉक्टर नरक्षा इंदराबी। दैनिक सवेरा के लिए श्रीनगर से कैमरामैन यसनब खान के साथ में ज़ुबैर कुरैशी।